Hello, good afternoon, all of you. I'm Dr. K.T. Ashraf in front of you. I'm medicine, Lying Bazar, Purnia. Now, the topic is how to diagnose straight and chronic cough in children promptly. Introduction. Ever wonder why your child cough is like to start? कि बच्चे में जो chronic cough है उसको कैसे मैनेज किया जाए and how to cough cold in a weeks because the still as a parents and natural to feel the concerns want to answer. And let's discuss the chronic cough in children. We are explored max chronic incident because causing the doctors figure out and the most importantly done in the head. We are exactly the chronic cough इन चिल्ड्रेन्स डॉक्टर यूजुअली डिफाइंस द सबसे पहले जो डॉक्टर्स उसको डिफाइन करता है कि कोई भी क्रॉनिक कफ को कैसे उसको फिगर आउट किया जाए उसमें कई ऐसे चीजेस हैं जिससे आपको पहचानना है कि हाउ टू डायग्नोज द क्रॉनिक कफ एंड इट्स मोर इम्पोर्टेंट अंडरस्टैंड दैट isn't just a regular cough anymore and needs attention. Chronic cough in children and cows. Chronic cough, children and cows. And what was the able the reasons behind being the present as long for the several causes in children? बच्चे में जो chronic cough होता है उनका बहुत सारा रीजन है उसमें सबसे कॉमन काउज जो है वो रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन है रिस्पिरेटरी वायरल रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन ब्रोंकाइटिस निमोनिया it can lead to prolonged coughs and especially if the children experience in multiple infection in a row. And second thing is allergic rhinitis. जो allergic rhinitis में सबसे ज्यादा जो होता है एलर्जन जब फॉरेन बॉडी बच्चे में आता है और चिल्ड्रन सिस्टम एलर्जेटिक इन कॉमन थिंग इज कोल्ड पानी पी लेता है एंड सेकंड थिंग इज दे ओपन टू रब देयर स्टिकी एंड आईज एंड स्नेजिंग it constantly running the nose and clear the mucus. Third ways is the asthma. Asthma बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको बहुत कम एज में अस्थमा हो जाता है कफ वेरिएंट अस्थमा वेयर द कफिंग प्राइमरी सिम्टम कैन बी कॉजेज द क्रॉनिक कफ इन चिल्ड्रन अस्थमा बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको सांस लेने में दिक्कत होता है वो बच्चे ऐसे ऐसे करते हैं जैसे समथिंग इज दैट कि उनको सांस लेने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है we can happen at any age we can think asthma is wheezing that the wheezing while breathing in but coughing exactly just the common in fact sometimes coughing is only symptom asthma which are those in called the cough variant asthma variant में इसलिए होता है क्योंकि ये सबसे मोस्ट कॉमन चीज है जैसे कोई भी कॉमन कोल्ड फ्लू फैलता है एंड सेकंड थिंग इज दैट chronic sinusitis children with the chronic sinusitis have sticky yellow green nasal discharge this may be complain the facial pressure pain especially around the cheeks and forehead सबसे पहले जो बच्चे जो खांसता है खांसने के दौरान उसको सबसे ज्यादा जो येलो और ग्रीन कलर का जो डिस्चार्ज है उसको एक तरह का एक हेडेक आ जाता है और सेकंड थिंग इज द कि चीक्स और फोरहेड में वो काफी पेन होने लगता है जिसकी वजह से उसको सांस लेने में काफी तकलीफ होता है और समथिंग इज द पोस्ट नाजल ड्रिप म्यूकस जो बाहर आता है एंड डाउनफॉल द बैक्स ऑफ द throat and especially when the children go down the tricky and nightmare of the coughing and parent जो बच्चे की गार्जियन है वो सबसे पहले उनको कफ how to utilize the avoid the cough and first down in the bed backup and cough during night foreign body aspiration एक foreign body अस्थमा में एक बहुत बड़ा foreign body का एक बहुत बड़ा अहम योगदान रहता है कि foreign body simply inhaling the foreign body object it can be reason imagine that daughter accidentally swallowing a small part of piece food goes down the wrong way जब खाने के दौरान कोई भी एक फॉरेन बॉडी अगर सांस की नली में जाता है या कोई भी डस्ट पार्टिकल्स इन टर्म्स ऑफ द पॉलिसी दैट कैन परसिस्टेंट द कफ एंड समथिंग द व्हीज ये बच्चे में सबसे ज्यादा सिम्टम्स रहता है और सेकंड कफ दिस इज द डजंट हैव द क्लियर फिजिकल काउज कफ इन रिपीटली जिनको बच्चे को सांस लेने में दिक्कत होता है बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको सांस लेने के दौरान ऐसे ऐसे करने लगता है तो सबसे पहले important to remember the children come where anyways from the nose all the down and air sacs into the lungs. When see the doctors, जब डॉक्टर देखते हैं तो सबसे पहले क्या करता है most of the aren't serious certain flags should prompt it you seek medical attention and right away these are the signs that cough could be due to more serious and underlying the problem सबसे पहला जो बच्चे बच्चे को देखा जाता है जो डॉक्टर देखता है उसमें सबसे पहले एक फैमिली हिस्ट्री रहता है फैमिली हिस्ट्री ऑफ द लंग्स डिजीज एक बहुत बड़ा एक कारण है एंड सेकंड कफ स्टार्टेड इन द न्यू बॉर्न पीरियड
जब बच्चा बहुत यंग एज में होता है, 4-6 महीने के दौरान होता है, उनको वहां से स्टार्ट होता है। सडन ऑनसेट ऑफ कफ एक हमेशा अचानक कभी भी हो जाता है। कफिंग इन ब्लड एंड कफ एसोसिएटेड विद फीडिंग प्रॉब्लम्स। जब बच्चे को हम दूध पिलाते हैं, कफ वहां पे भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रखता है। एंड डिफिकल्टी स्वेलिंग इन सीवियर वॉमिटिंग। जब हम कोई भी चीज को बच्चे को वो निगलता है खाने के लिए, एक वहां पे वॉमिटिंग की बहुत बड़ी चांसेस रहती है। एंड क्रोनिक मॉइस्ट कफ दैट प्रोड्यूसेस द स्पूटम। अनक्रोटिक जो सबसे ज्यादा कफ रहता है वो स्पूटम से आता है। एंड नाइट स्वेट्स, वेट लॉस एक वो ये भी वजह है। कफ दैट्स कंटिन्यूअसली worsening and they just want to go away. And if your child has the flags and importance to see the doctor and promptly for the evaluation and diagnosis. That chronic cough children in a different chronic cough adults with the differ causes the ways to manage कि कोई भी बीमारी को सबसे पहले हम डायग्नोस कैसे बनाएं। And while the most important cough in children should be better within a few weeks, जब एक हफ्ते से ज्यादा अगर हो जाए तो वो एक क्रोनिक की तरफ जाता है। And second thing is lasting a longer 4 weeks need the examination the medical professional and what we expect when a doctor। सबसे पहले मेडिकल हिस्ट्री लिया जाता है and doctor will first ask the medical history through a physical exams, treat and chronic cough activity effectively, and doctor understand the wasn't integrating. And first the doctor will ask the question for a good history of cough। जब भी डॉक्टर कोई पेशेंट से अगर पूछता है कि कफ का सबसे बड़ा वजह क्या है, और डिस्टिंग्विश डॉक्टर जो प्रोडक्शन ऑफ कफ है, म्यूकस है, वो ड्राई है या फिर वेट है। इन यंग चिल्ड्रन म्यूकस ऑफन swallowing rather than expels, एंड उसके साथ वॉमिटिंग होना कफ का, एंड साइन ऑफ mucus accumulation, the presence of blood in mucus, although the less common can be concerning the symptoms. Whatever the curve begins subtly or develop gradually, how long it has lasted varies throughout the day, and narrowed and potential cause the certain path reveal the examples of one sense। अब बहुत बच्चे हो जिसको एग्जामिनेशन करने के बाद ये चलता है कि वो बायलेटरल क्लियर है या फिर बीज है या फिर उनको कोई भी किस्म की कोई इम्पेंटेंट साइजेस है। एंड सेकंड थिंग इज द स्टाइल में जिनको सोने में बहुत ज्यादा दिक्कत आता है ड्यूरिंग कफ, उनकी बार बार नींद खुल जाती है। एंड एडिशनल सिम्टम इज कंपाउंड फीवर, वेट लॉस, नाइट स्वेट्स एंड फटीग। The point is the most serious condition, family history. Important is there for non-case of asthma, allergens, and other respiratory conditioner. Contact with the cigarette smoking, pollutant, heating, fuel, strong odors, and can all the irritants and respiratory drug and AC inhibitor known as the causes of cough as the side effect। और जब डॉक्टर फिजिकल एग्जामिनेशन करता है उसमें सबसे पहले देखता है कि बच्चे में जो प्रोवाइड एडिशनल इंसाइट्स है वो जर्नल ऑब्जर्वेशन इंक्लूड चेकिंग द चिल्ड्रन टेम्परेचर, बच्चे का ग्रोथ क्या है, पैरामीटर्स लाइक हाइट, वेट, एंड लुकिंग द sign and symptom of malnutrition and clumping finger, which has suggested that the lung disease, swollen and the lymph nodes are the sign of allergic assist। Examination of the upper airways includes the children voice and cry, and checking the noise rating and respiratory strictly, maybe which are the obstruction and the ear and nose, and that examples have the possible and anatomical infection causes। Listen, the lungs की जब abnormality sound आती है वो wheezing की आती है या crackles की आती है, ऑब्जम की आती है। और second thing is the breathing pattern can be revealed whatever the children using extra efforts to breathe। मतलब एक्स्ट्रा वो ताकत लगाता है बच्चे जब सांस लेने में उनको दिक्कतें आती हैं। इफ ऑब्जर्व द एग्जामिनेशन साउंड इज frequently further the support in the clinical impression from the collected history, physical findings, patterns, emergence। Example, a cup beginning the neonatal, जब बहुत बच्चे रहते हैं 3 महीने के दौरान, तो पीरियड in terms of the towards the congenital condition is aspiration early the lung infection of cytocystic fibrosis। A sudden onset coughing can raise the concern about the inhaled foreign body object। In some children ऐसे बच्चे होते हैं जब खाने के दौरान वो कुछ भी नाक के नली में वो डाल देते हैं, उनको एक सांस लेने की वो सबसे बड़ी दिक्कत आती है। The nature of cough is biggest the clue। Cough associated with wheezing और breathlessness points toward the asthma। जिस बच्चे को wheezing की आवाज आती है लंग से और
ब्रेथलेस, जिनको सांस लेने में दिक्कत आती है, वो एक टूवर्ड्स अस्थमा की तरफ जाता है। एंड फॉरेन बॉडी एस्पायरेशन, हार्ट डिजीज, एयरवेज कंप्रहेंशन एंड tracheobronchitis and cough, shortness of breath and restrictive lungs problem might be suggest intestinal lungs disease। बहुत ऐसे बच्चे हैं जिसको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, रिस्ट्रिक्टिवली lungs problem है, and suggest the intestinal lungs disease। And cough comes in the spasm that characteristic the whooping sound, the classical sign of whooping cough। whooping में जैसे बहुत बच्चे ऐसे ऐसे करने लगते हैं, तो उनको एक जो देखा जाता है वो सबसे पहले वो क्रॉनिक कफ की तरफ देखा जाता है। एंड वेट प्रोडक्टिव कफ इज suggested the bronchitis and another lungs condition whose because the production of like substance and fibrosis। Finally, certain triggers can aggravate cough in the children, such as coughing triggered by the exercise, excitement, cold air, nightmare, a change in the environment like being around the pets, mites, and suggestive asthma, coughing related to swallowing meals and food point, and recurrent aspiration। A cough is that the lung might be due to the post nasal drips or acid reflux। कई दफा acid reflux के वजह से भी बच्चे में सांस लेने की दिक्कतें आती है। और सेकंड थिंग इज द स्टूपिड कफ सजेस्टेड अस्थमा बेस्ड ऑन दैट कफ अलॉट एंड डायग्नोसिस टेस्ट। अब हम डायग्नोस कैसे बनाएं? टू हेल्प द फिगर आउट द क्रॉनिक कफ, डॉक्टर्स एडवाइज द लैब टेस्ट। सबसे पहले लैब टेस्ट में जो हम भेजें वो ब्लड टेस्ट, वो कैसे उसको पता किया जा सकता है? तो हिस्ट्री, सिम्टम्स ड्यूरिंग द फिजिकल एग्जाम्स, लिसनिंग, ब्रीथिंग साउंड विद द स्टेथोस्कोप, स्पूटम कल्चर, जब उसके स्पूटम को हम कल्चर करने के लिए भेजे, उससे एक पता चल सकता है कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या वायरल इन्फेक्शन है। एंड चेस्ट एक्सरे इज द मोस्ट कॉमन थिंग टू rule out the unusual causes of lungs like birth defect of the lungs। and lung function important for the identifying the causes of the chronic cough can be down in the children as the young of 5 years। and spirometer measures हाउ मच क्विकली द चिल्ड्रन इज ब्रेथ आउट। एक बच्चे में देखा जाता है कि ब्रोंकोडायलेटर चैलेंजेस जो होता है वो डन चेक बाय अस्थमा मेजरिंग द फंक्शन ऑफ बिफोर आफ्टर गिविंग द मेडिकेशन ऑफ द एयरवेज एंड इम्पल्स द ऑसिलेटरी। यंग चिल्ड्रन won't be a spirometer measuring the airway resistance during the normal breathing। एक होता है bronchoscopy। Bronchoscopy is the more invasive test is the hospital under the anesthesia where the flexible tube can camera insert the airways and blockage the damage। ब्रोंकोस्कोपी में होता है क्या, एक जो है हम नेजल ट्यूब से हम एक कैमरा को फिट करते हैं और उसके नेजल ट्यूब्स को और लंग्स को पूरा हम देखते हैं कि कितना ब्लॉकेज या कितना डैमेज है। उसमें मालूम चलता है कि बच्चे में कितनी दिक्कतें या कितनी परेशानी है या नॉर्मल है। एंड सेकंड थिंग इज दैट कैरिंग अ चिल्ड्रन विद अ chronic cough, the specific treatment of the chronic it will be determined by the offense and doctor conducting the evaluation। However, the sometimes general ways to careful the chronic cough at home। बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको बच्चे में घर में जो घर की वैवाहिक चीजें हैं उससे कई दफा मैनेजमेंट करने की कोशिश करते हैं। मैक्योर श्योर टू चिल्ड्रन न्यूट्रिशन एंड बैलेंस डाइट इज नेसेसरी। मतलब संतुलित आहार का होना बच्चे के लिए ये एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। जिनका बैलेंस डाइट अंडर वेट को तो उसको भी एक चांसेस रहता है। एंड इनकरेज देम ड्रिंक plenty of warmth or room temperature water, avoiding cold drink temperature changes। कई दफा कोल्ड ड्रिंक पीने से भी कई चीजें की दिक्कतें आती है। और रूम टेम्परेचर, जिस रूम में एसी चल रहा है और उस बच्चे को अगर अस्थमा की दिक्कत हो तो कई दफा उनकी बीमारी 2 गुना 3 गुना बढ़ जाता है। एंड प्रमोट द रेगुलेट द फिजिकल एक्टिविटी लेस देन 30 मिनट्स इन अ डे। और बच्चे को हमेशा आप प्रमोट कीजिए फिजिकल एक्टिविटी आउटडोर गेम के लिए। एटलीस्ट दिन में कम से कम 30 मिनट 1 घंटे बच्चे जाके प्ले ग्राउंड में खेले कूदे। सेकेंड थिंग इज द क्रिएट हेल्दी एंड environment with a good ventilation with the exposure of the smoke and chemical pollutant and toxins। घर में जब हम कोई भी चीज करते हैं तो उसके साथ एक वेंटिलेशन होना बहुत कंपलसरी है। वेंटिलेटर रखे जिसके थ्रू स्मोक है, केमिकल्स है, पोल्यूटेंट है, वो हवा से वो बाहर आ जाए और एयर वो फ्रेश एयर रहे। की टेकवेज टू रिकैप द क्रॉनिक कफ इन चिल्ड्रन कफ द लास्टिंग लॉर्ड 4 वीक्स। अगर 4 हफ्ते से ज्यादा है कोई भी बच्चे में तो आपको ये पहले समझना है कि इसको क्रॉनिक हो चुका है।
It might be causing some sign like whooping, blood, coughing in blood, weight loss, struggle in weight, considered the flags, and it should be seek the medical help to right way. ट्रीटमेंट हमेशा जो ट्रीटमेंट होता है वो उसके डिपेंड्स ऑन द मेडिकेशन अवॉइडिंग द ट्रिगर्स एंड मेकिंग द चेंजेस इन होम. सम सिंपल रेमेडीज आर आल्सो टू सम द सिम्टम्स. जब भी कोई भी बच्चे आ जाए तो उसको हमेशा एक आप इन्वायरमेंट के थ्रू आप उनको बता सकते हैं कि आपको क्या करना है. एक तो कोल्ड ड्रिंक बच्चे को सबसे पहले दूर रखना है, कोल्ड ड्रिंक नहीं देना है. और बहुत हाई टेम्परेचर एसी उसको नहीं चलाना है, उससे कई बच्चे को सांस लेने में इवन एक्चुअली एडल्ट को भी काफी दिक्कतें आती है. कोल्ड ड्रिंक एक मैक्श्योर कोल्ड ड्रिंक से अवॉइड करना है. उनको जब अस्थमा या क्रॉनिक कफ हो तो उनको गुनगुना या गर्म पानी का सेवन करना है. बच्चे को प्रमोट्स द फिजिकल एक्टिविटी एटलीस्ट एडिक्वेट उनको जो सोने का आवर है कम से कम 8 घंटे बच्चे को सोने के लिए देना है. 8 घंटे से कम नहीं होना चाहिए. डिटर्मिनेशन इज दैट द स्मोक एंड क्रिएट. सबसे पहले जो बहुत यंग एज में 5 साल 6 साल या 8 साल के बच्चे जो स्मोकिंग में स्टार्ट कर देते हैं, आगे चल के वो काफी सीवियर केसेस ऑफ अस्थमा या ब्रोंकाइटिस हो जाता है. तो उनको स्मोकिंग से या केमिकल पॉल्यूटेंट से ये सब चीज से उनको दूर रखना है. समहाउ बच्चे को सबसे पहले जो करना है कि हाउ टू टेस्ट. बच्चे को देखना है कि आपका जो लंग्स का साउंड है वो कैसा है, बहुत ज्यादा खराब तो नहीं है या बहुत अच्छा नहीं है. इन टर्म्स ऑफ कि आप ब्लड टेस्ट में क्या क्या कर सकते हैं. एक तो सबसे पहले कोई भी अस्थमा का पेशेंट को उसको सीआरपी करके देखना चाहिए कि उनका सीआरपी क्या है. और सेकंड थिंग इज दैट के चेस्ट एक्सरे मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि उसमें आप देखें कि लंग्स की क्या फिजिकल वर्क है और कितना अच्छा है. चेस्ट एक्सरे पिक्चर लंग्स ऑफ द यूजुअल एंड कब लाइक द बर्थ डिफेक्ट ड्यूरिंग जन्म. जब उनका जन्म हुआ था बच्चे का तब तो उनको कोई ऐसी दिक्कतें या परेशानियां नहीं थी. मेक श्योर द चिल्ड्रन ईट्स न्यूट्रिशन. और एक चीज जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है वो बैलेंस डाइट. आप बैलेंस डाइट को हमेशा मेंटेन करके रखिए. बैलेंस डाइट का थोड़ा ऊपर नीचे होना एक बहुत बड़ा वजह है जिससे माल न्यूट्रिशन की दिक्कतें आती है. ड्राई क्रिस्पीज एंड फ्राइड फूड्स, इन सारी चीजों से थोड़ा दूर रखें. जैसे बच्चे में इरिटेंस ऑफ द थ्रॉट आती है. और इनकरेज देम टू ड्रिंक ऑफ प्लेंटी ऑफ वार्म वाटर. ज्यादा से ज्यादा गर्म पानी पीना है. इफ द कफ इज द लास्ट लॉन्ग, won't wait, talk to doctor, and getting a right early can make a difference. Your children feel better. Thank you very much.